मंदली कहाँ आ रहे हैं हमें? उरुकुंड क्या वास्ते जा रहे हैं? मच्छंग अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिश कैचिंग के लिए उरकुंडा आए हुए हैं। मालक बैठा हुआ एक दिन चिंगुल मालक बैठा एक दिन दो खत्म है चिंगुल। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। दोस्तों, लोगों की बड़ी अजीब ख्वाहिश है फिश कैचिंग के लिए बल्लारी छोड़कर हमारे दोस्त उरुकोंडा में मौजूद है। और
ये कुरुकोंडा के नाले के पास आकर फिश कैचिंग कर रहे हैं, वो भी बहुत अंदर अंदर आकर कैचिंग कर रहे हैं। ये लोकेशन आप देखिए, बड़ा मज़ा आ रहा है। ये क्लाइमेट माशाअल्लाह। मैं बहुत दिनों के बाद बाहर आया हुआ हूँ, क्योंकि ये जो मेरे दोस्त बहुत सालों से फ़िश कैचिंग के लिए जाते हैं। क्या भाई, क्या बोला? तो मुझे भी बुलाया गया, फिर भी मेरा जाने का मन नहीं था, बल्कि मैंने फिर भी बना लिया। मगर यहाँ आने के बाद मैं ऐसे लोकेशन को देख के मेरी तबीयत बड़ी खुश हो गई। हमारे दोस्त ने पहली गोंडगी कर दी है, आप देख रहे होंगे। गोंडगी हो गई तो क्या नहीं है। इसलिए मैं अब नाच मारा गया, देख उन्हें।